मेरा भाई है। इमरान खान तेरा भाई नहीं आता? इमरान खान आपका बुआ है? नहीं। चलो जी। टेंशन में लग रहे क्यों? इधर माँ बहनी कोई जी सही होने वाली है, पागल हो बहुत आगे जाएगा भाई आप। हाँ सुनना तुझे अब आसान तरीका बताता हूँ। इधर क्या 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 दोबारा बोल। अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे और मजे में होंगे। आज का हमारा नया चैलेंज है। क्या है चैलेंज? क्या यार इन्हें बताओ जरा। चैलेंज ऐसा है कि हम इससे कुछ सवाल पूछेंगे, अगर इसे सही जवाब दिया तो इसको डुबकी लगेगी। हैं? सही जवाब की डुबकी लगेगी और गलत जवाब पे बच जाएंगे। हाँ जाहिर सी बात अच्छा, है भाई। वो नया चैलेंज है। वाह। तो गाइस आज इस तरह का चैलेंज है कि सही जवाब जिसने दिया उसको पानी में डुबोना है और जो गलत जवाब वो माफ। हाँ वो माफ है। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं शुरू। 3, 2, 1 प्ले हो गया। अटेल हट। तो गाइस मेरी बारी फर्स्ट है, मैं से सवाल पूछना। डोरेमोन कौन? डोरेमोन सोचना नहीं है, सोचना। डोरेमोन मेरा बच्चा। सोचा डुबकी दूंगा। अच्छा अमिताभ बच्चन कौन? अमिताभ बच्चन मेरा पड़ोसी है। अच्छा पाकिस्तान के पहला वज़ीर आज़म कौन? मैं सोचना नहीं है, सोचना नहीं है गाइस, सोचना है, सोचना नहीं है, सोचना नहीं है। चलो जी। अच्छा इधर इधर खड़े हो अभी तुमने बताया ही नहीं है। अच्छा पाकिस्तान किसने बनाया? मैंने। अच्छा मुदस्सिर के कितने बच्चे हैं? मेरी शादी नहीं हुई अभी तक। झूठ, फिर सच बोल गया गाइस, इसने सच बोला है, इसकी शादी ही नहीं हुई। हाय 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 हाय। 20 के बाद क्या आता है? एक के बाद क्या आता है? 2। गाइस फिर इसने सच बोल दिया। हाय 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 भाई साहब मजा आया। गाइस अब मेरी बारी है, इससे पूछ लें फिर से दोबारा फिर पूछेंगे। चल स्टार्ट कर। अच्छा इमरान खान कौन है? मेरा चाचू। गाइस मैं अबू बोलने वाला था। अच्छा चल चल चल। अच्छा इमरान खान ने कितने मैच जीते हैं? 10। हमारा सोचना नहीं है, सोचना नहीं है भाई, वो तो तूने कर रहा है भाई। सोचना नहीं है भाई, तूने भी नहीं सोचना। चीटिंग कर रहा है गाइस। सोच रहा है गाइस, चीटिंग कर रहा है। सोचना नहीं है, सोचना है ही नहीं। हाँ चल दोबारा कर कर कर। सबर कर रहा है। सोचता है गाइस, सोच रहा है। तुझे मैं कह रहा हूँ सोचना नहीं है, तो फिर सोच रहा, सोचना नहीं है। आजा जल्दी कर जल्दी कर जल्दी कर। तेरे 2 बच्चे हैं? मैं सुना। हाँ। गाइस मुझे ये वो क्या कहते हैं, वरगलार है। अच्छा चल मैं जल्दी करना। तू भी मेरे साथ खड़ा हुआ है मैंने सुना। नहीं। अच्छा यार बस कर दे। चल चल चल। नवाज शरीफ तेरा बाप है? नहीं नहीं। ओए कान में पानी चला गया। ओए अभी बताता है। चल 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 चल। अच्छा शहबाज शरीफ तेरा भाई है? नहीं। अच्छा ठीक है फिर। यार मैंने बोला ना मैं गलत नहीं होगा ये कि नहीं। चलो जी मेरी बारी है। नहीं नहीं स्टार्ट कर। मैं 5 सवाल पूछेगा तब। 5 से ज्यादा हो गया मेरे ख्याल। अच्छा मैं चल अब तुझसे पूछता हूँ, मैं पूछता हूँ गाइस। अच्छा नवाज शरीफ तेरा अबू है? हाँ। गाइस अब इसकी अब्बू गिनते जाना तुम। इमरान खान तेरा अबू है? नहीं। अच्छा मैं तेरा अबू? नहीं। अच्छा ये एक सवाल पूछा जा रहा है, कैसे चीटिंग कर रहा है? कोई और सवाल पूछ रहा है यार। कैमरामैन तेरा अबू है? नहीं।
गैस अब मैंने इसको फंसा दिया। अच्छा मेरा अबू तेरा अबू है। नहीं यार ये तो नहीं। इधर अच्छा आ गई हो। सही करके कर दे भाई। 9 के बाद क्या आता है? 9 के बाद 20, 20 के बाद क्या आता है? 20 के बाद 100, 20 से पहले क्या आता है? 20 से पहले 22। गाइस इसमें अगर जिसने 1 सेकंड पे सोचा ना उसको डुबकी लगनी है। ये सख्त राउंड है, इसने सोचना नहीं है, मैं पहले कह रहा हूँ तुम्हें। 10 के बाद क्या आता है? 10 के बाद 12, सोचना नहीं। 12 मैंने बोले। अच्छा इधर साथ खड़ो बिल्कुल साथ। हिला या तूने मस्ती की? ठीक है। मैंने टप उठा के उधर ले आना। चलो जी। ओह वाह सवाल खत्म हो गए गाइस थोड़े से कमेंट में सवाल भेजो, जल्दी करो। आगे कमेंट ही देखो, कमेंट की बारिश है। जल्दी कर। अच्छा सोचना नहीं है, सवाल में भी सोचना नहीं है, जल्दी कर। अच्छा मैं कौन हूँ? तू मेरा भाई। मैं तेरा भाई क्यों? क्योंकि तू मेरा भाई नहीं है। नहीं है ना? तेरा भाई नहीं हूँ। तो तुम्हें पता क्योंकि तू मेरा भाई है। तू मेरा सच बोले ना, तेरा मेरा भाई तू है ही नहीं। इमरान खान कौन है? चाचू। हुआ 1 से पहले क्या आता है? 2। चलो जी। 1 से पहले 2 आता है ना? सॉरी 1 के बाद क्या आता है? 3। 10 के बाद क्या आता है? 10 के बाद 12। 100 के बाद क्या आता 100 है? के बाद 20। 20 के बाद क्या आता है? 22। अच्छा मैं कौन हूँ? मेरा दोस्त। मैं तेरा दोस्त। अच्छा चल जल्दी इमरान खान तेरा भाई है? इमरान खान मेरा भाई है। इमरान खान तेरा भाई नहीं? अच्छा इमरान खान मेरा भाई। इमरान खान आपका बुआ है? नहीं। चलो जी। गाइस ये क्या कर दिया हमने यार। गाइस ये कैमरा इधर लाओ। गाइस क्या हो गया ये देखो, टूट गया। बहुत बड़ा नुकसान किया गाइस। बहुत बड़ा नुकसान किया गाइस। अब इसके घर में क्या होगी? और गाइस मेरी बात सुनिए, ये वॉशिंग मशीन जो है ये नीचे किराएदारों की है यार। अल्लाह पत्थर वो देख एक दुकान उधर भाई की तस्वीर खींच ले। यही तो आगे लगेगा फ्रेम पे। ओए पागल, ये उनकी टेंशन में लग रहे क्यों? इधर मां पे आने की होगी। अरे जी ये उन सही होने वाली है, पागल हो छोड़। बहुत आगे जाएगा भाई आप। हां सुनना तुझे अब मैं आसान तरीका बताता हूं। इसको इधर से दबा इधर है। क्या दोबारा बोल। इसको इधर आराम से रख देता है, टूट गया। वही वैसे भी वो लोग बहुत टाइम से चाहते थे कि लोग में ये क्लिप काट देते हैं। क्यों काटना है भाई? ये ऐसे कार्ड पागल होगा। छोड़ दे तू, छोड़। हाँ ये दोबारा मैंने उसी शाम के साथ दोबारा व्लॉग शुरू किया है। तकरीबन शाम के 6 बजे हो रहे हैं। आपको मैं दिखाता हूँ मैंने तोड़ा क्या है। और क्या सबर कर, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें गाइस, आप कहेंगे कि यार ये छोटा मोटा नुकसान है। भाई साहब नीचे घर वालों की वॉशिंग मशीन का मैंने ये तोड़ दिया यार। फिर मैंने रात को घर वालों को भेजा, मैंने कहा जाके उनसे बात करो, व्लॉग में आना है ये सब कुछ, तो उनसे बात कर लो पहले, ये ना हो कि बाद में मसला बन जाए। फिर उन्होंने कहा चलो सही है, हम बात वगैरह कर लेंगे। तो फिर मैंने वहाँ पे व्लॉग को एंड नहीं किया। मैंने कहा क्योंकि कल का पड़ा हुआ था, तो मैंने कहा कि अभी व्लॉग को एंड करते हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे आपके पास, और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो ज़बरदस्त लेके आएंगे यार। एक छोटी सी ज़बरदस्त सी वीडियो थी, हमें पसंद आई तो हमने कहा बना लेंगे, जहन में आया। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।